राम राम सब ने। देखो आज मैं अपने बगीचे में आई हूँ और ये मौसमी लग रही है। देखो इधर मौसमी, और ये चिक्कू अभी बगर आने वाला है, चिक्कू लगेंगे अभी। और आड़ू का पेड़ भी था इधर, वो कहाँ गया आड़ू का पेड़? देखिए क्या आड़ू का भी जा रहा है। अच्छा ये आंवला है ये भी। और ये बेर बेर का पेड़ है। ये बेर इतने लगते हैं इस पर, ये बिल्कुल नीचे धरती में टिक गया है। दूसरी बना दी, सॉरी लांबी मत बनाइए, काट कर फिर दूसरी